नमस्कार, आप देख रहे हैं एमपी न्यूज 24 और मैं हूं आपके साथ कंचन। समूचे बुंदेलखंड क्षेत्र में गुरुवार की रात हुई बेमौसम बरसात से जहां कड़ाके की ठंड में वृद्धि होने से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है, वहीं दूसरी ओर दर्जनों गांवों में ओले गिरने से किसानों की फसलों को भी बड़ा नुकसान हुआ है। बिजावर विकासखंड के दर्जनों ग्रामों में किसानों की फसल के साथ साथ पान की फसल भी बर्बाद हो गई है। कल रात्रि 10 बजे के बाद बरसात शुरू हुई और थोड़ी देर बाद ही ओले पड़ने शुरू हो गए, जिसमें ग्राम पिपच पनागर में पान की फसल को क्षति पहुंची। वहीं सजई में भी ओले पड़े, जहां फसलों को भारी नुकसान हुआ है। मौके पर पहुंचे एसडीएम डीपी द्विवेदी, तहसीलदार बिजावर ने प्रभावित फसलों का जायजा लिया और 5 तारीख के बाद सर्वे कराकर मुआवजा देने की बात कही। कल रात को ओले वृष्टि फसल बर्बाद हुई है। इसमें क्या का नुकसान हुआ है? इसमें जी सर, मेरे खेतों में बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया है। लगभग में 100% का नुकसान हो चुका है जी। और अब आप सरकार से क्या मांग कर रहे हैं? अब हम सरकार से यही मांग कर रहे हैं कि जो हमारी फसल का नुकसान हुआ है वो कम से कम हमको उसकी भरपाई तो हो जाए, कम से कम हम उनकी आगे तक की व्यवस्था बन जाए खाने पीने की। क्या नाम है भैया आपका? राजेश चौरसी है। क्या हुआ रात में? ओले पड़े। कितने ओले? बहुत सारे गिरे, वीडियो बना के डाली है उसकी, उसमें दिख रहा है कितने सारे गिरे हैं। कितना नुकसान हुआ? बहुत नुकसान हुआ, 50%। कोई सीमा नहीं है। 50% हो गया। हाँ, 50% हुआ है नुकसान।